नमस्कार। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल आयुर्प्राण में। दोस्तों, आप हमें इसी नाम से हमारे Facebook पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, आज बात करते हैं हिचकी की। अगर हिचकी हमें आना शुरू हो जाए तो बहुत तकलीफ देह होती है, हमें बहुत तकलीफ देती है। इसकी कोई दवा नहीं होती, पर कुछ ऐसे पक्के और निश्चित घरेलू उपाय जरूर होते हैं जिसको हम प्रयोग में लाकर हमारी हिचकी है उसको एकदम से तुरंत कंट्रोल में ला सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं ऐसे ही 5-6 नुस्खे आपको बताने जा रहा हूं जो बहुत ही कारगर और सटीक हैं। उनको आप आसानी से घर में तैयार करके यूज करके तुरंत अपनी हिचकी को बंद कर सकते हैं, कंट्रोल में ला सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो तरीका है उसमें आपको यूज करनी है शिकंजी। हाँ जी दोस्तों, शिकंजी आप समझ ही गए होंगे कि उसमें नींबू, चीनी और नमक तीनों को पानी में मिला के आपको यूज करना है। सुनने में शायद आपको आसान लग रहा होगा, परंतु इसको जो बनाने का तरीका है थोड़ा सा अलग है और उसका यूज करने का तरीका भी साधारण नहीं है। ऐसा नहीं कि शिकंजी बना ली, हमने पी ली और हमारी हिचकी है वो बंद हो जाएगी, ऐसा नहीं है दोस्तों। इसके लिए क्या करना है आपको, जब शिकंजी बनाओगे आप नमक और चीनी तो अपनी टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, पर जो नींबू डालना है आपको वो थोड़ा ज्यादा डालना है। यानी जो आपकी शिकंजी बनेगी वो बहुत ज्यादा खट्टी बननी चाहिए। ऐसा नहीं कि टेस्टी बना लो, उसको खट्टी बनाना है नींबू ज्यादा डाल के। और उसके बाद में पीने का ये तरीका है कि आपको कहीं भी आरामदेह जगह पे, बेड पे या जमीन पे चटाई बिछा के आपको आलती पालती मार के बैठ जाना है और जो शिकंजी आपने तैयार की है उसकी बहुत ही थोड़ी सी यानी आधा चम्मच घूंट के बराबर आपको उस गिलास से आपको एक सिप लेनी है। और यह सिप स्टार्ट करने से आप पहले आपको लंबे लंबे 2-3 श्वास लेने हैं, बहुत बहुत लंबे श्वास लेने हैं। ऐसे अंदर की तरफ श्वास लेके थोड़ा सा 10 सेकंड सांस को रोक के और फिर उससे ज्यादा श्वास आपको बाहर निकालनी है। और उसके बाद आराम से एक सिप आपको लेनी है या 2 सिप लेनी है और उसके बाद में आपको इसी तरीके से श्वास लेना है। फिर आपको सिप लेनी है 3-4 और फिर लंबा लंबा एक श्वास लेना है। तो इसी तरीके से आपको धीरे धीरे कम से कम 15 से 20 मिनट में वो जो 1 गिलास शिकंजी बनाई है वो आपको यूज करनी है। तो अगर इस तरीके से आप शिकंजी पियोगे तो निश्चित रूप से आपकी जो हिचकी है वो बंद हो जाएगी, तुरंत बंद हो जाएगी। और उसके बंद होने के बाद में आपको तुरंत खड़ा नहीं होना है। कम से कम 10, 15, 20 मिनट आप आराम से ही ऐसे बैठे रहिए और लंबे लंबे श्वास लेते रहिए। तो आपकी जो हिचकी है वो दोबारा नहीं आएगी और सारे दिन जो बार बार आ रही है वो हिचकी नहीं आएगी। दोस्तों, दूसरे तरीके की बात करते हैं। अगर आप कहीं जा रहे हो, रास्ते में हो और आपको हिचकी आना शुरू हो जाए तो ये शिकंजी है, आप वहां पे नहीं पी सकते, तब आप क्या करेंगे? तो उसके लिए मैं आपको दूसरा नुस्खा बता देता हूं। उसके लिए आपको क्या करना है, एक साबुत इलायची ले लीजिए और उसके दाने निकाल के अपने मुंह में अपनी जो चिक होती है उसमें अंदर की तरफ रख लीजिए और एक दूसरी इलायची के दाने भी निकाल के दूसरी चिक में रख लीजिए और धीरे धीरे उसको चूसते रहिए, उसके रस को चूसते रहिए। और इसको चबाना नहीं है, इस चीज का ध्यान रखें। तो धीरे धीरे इलायची का रस आप जैसे जैसे चूसते जाएंगे तो धीरे धीरे जो हिचकी है आपकी कंट्रोल में आ जाएगी। ये बहुत ही आसान तरीका है, इसलिए हमेशा अपने पास में इलायची जरूर रखिए जिनको हिचकी बार बार आती हो। दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरे तरीके की। तीसरे तरीके में आपको क्या काम करना है, जो बर्फ होती है उसके टुकड़े आपको लेने हैं। वो किसी पॉली बैग में डाल के या आइस बैग में डाल के आपको अपनी जो गर्दन होती है उसकी पूरी गर्दन पे आपको धीरे धीरे सिकाई करनी है। इसका तरीका ये है कि बर्फ एक जगह रखने के बाद में आपको तब तक रखनी है कि उसकी जलन नहीं हो, यानी बर्फ भी हमारी स्किन को जला देती है, तो इस चीज का ध्यान रखें। तो कुछ देर आपने उस पर रख ली और फिर हटा ली, फिर उसके बाद कुछ देर रख ली और कुछ देर के बाद में फिर हटा ली। इस तरीके से आप अल्टरनेट क्रम में करते जाओगे तो एक 5 या 7 या 10 मिनट के बाद आपकी हिचकी है वो धीरे धीरे निश्चित रूप से बंद हो जाएगा। और हाँ जी दोस्तों, इसके साथ साथ अगर आप बर्फ का टुकड़ा धीरे धीरे मुंह में रख के चूसते हैं, अगर किसी को तकलीफ नहीं होती और वो चूस सकता है, तो उसकी चूसने से भी हिचकी कंट्रोल में आती है। दोस्तों, अब एक बहुत ही अच्छे तरीके की बात करते हैं। मोर का पंख, जिसको मयूर पंख बोलते हैं, आपने देखा होगा,
उसकी जो भस्म होती है उसको जला के भस्म बनाई जाती है, उसका यूज करके भी आप अपनी हिचकी को कंट्रोल में ला सकते हैं। अगर आप मोरपंख या मयूर पंख की भस्म नहीं बना सकते हैं तो आप मयूर चंद्रिका भस्म नाम से वैद्यनाथ कंपनी की एक भस्म आती है, उसको आप ला सकते हैं। कोई ज्यादा महंगी नहीं है, उसको ला के रख लीजिए जिनको हिचकी आती है। और इसको 2 चम्मच शहद के साथ लगभग 1 चुटकी भस्म या 1 चुटकी से कम भस्म रात को शहद के साथ अच्छी तरह मिक्स करके छोड़ दें, और सुबह जब आप उठो तो बिना कुछ खाए पिए उसको धीरे धीरे उसको चाट लीजिए। तो इसका यूज करने से भी क्या होता है कि जिनको हिचकी बार बार आती है, हिचकी की प्रॉब्लम होती है, उनकी हिचकी रुक जाती है। तो ये बहुत ही अच्छा तरीका है। अगले तरीके की बात करें उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। जिनको हिचकी बार बार आती है, और कई लोगों की हिचकी पूरे दिन नहीं रुकती, उनको क्या करना चाहिए, जिस दिन हिचकी बहुत ज्यादा आ रही है उस दिन उनको खाना नहीं खाना चाहिए, भूखे पेट रहना चाहिए, यानी उपवास करना चाहिए, और पानी जितना ज्यादा उसके यूज करना चाहिए, और बहुत ही धीरे धीरे सिप सिप करके पानी पिए, और लंबे लंबे श्वास लेके पिए, और जितना आराम कर सकें उतना आराम करें। और सौंफ और अजवाइन का चूर्ण बना के दिन में 2 या 3 बार लें, और शाम को सोते समय भी बहुत हल्का खिचड़ी वगैरह खा के सोएं। तो इस प्रकार 2-3 दिन करोगे तो जिनको लगातार हिचकी और बार बार आती है उनकी हिचकी कंट्रोल में आ जाती है, क्योंकि हिचकी है वो ज्यादातर हमारे डाइजेशन जो सिस्टम होता है उसके खराब होने से ही आती है, या फिर ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का बैलेंस हमारे शरीर में बिगड़ जाता है, तब हमें हिचकी आती है। हाँ जी दोस्तों, एक तरीका और है, बड़ा ही मजेदार है, और उसमें कुछ खाने पीने की जरूरत नहीं होती। मान लीजिए किसी को हिचकी आती है और हल्के से हम उनको डरा दें। इन डराना उतना ही है कि उनको हार्ट अटैक नहीं आए या बहुत ज्यादा कोई दिमागी प्रॉब्लम नहीं हो जाए। अगर किसी को हम एकदम से डरा दें तो उसकी हिचकी है वो निश्चित रूप से रुक जाती है। ये आजमाया हुआ तरीका है। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे किसी बच्चे को हिचकी आ रही है और अगर हमने कह दिया अरे भाई आज तेरी टीचर का कॉल आया था, वो कंप्लेन कर रही थी, तो बच्चा एकदम से थोड़ा सा डरेगा, करे यार मेरी टीचर ने कोई शिकायत की होगी। तो इतना मात्र कहने से ही जो बच्चे की हिचकी है वो तुरंत रुक जाती है। इसी प्रकार हम बड़ों को भी कोई थोड़ा सा भय दिखा के, थोड़ा सा डरा के, उनका ध्यान भटका के जो हिचकी है वो आसानी से रोक सकते हैं। यह बहुत ही अच्छा और आजमाया हुआ तरीका है। तो दोस्तों, अगर हिचकी से रिलेटेड हमारे दूसरी वीडियो देखना चाहते हैं तो ये वाला और ये वाला वीडियो जरूर देखें। इसमें भी मैंने हिचकी रोकने के बहुत अच्छे और अलग अलग तरीके बताए हैं। और अगर हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना दोस्तों बिल्कुल नहीं भूलें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जो घंटी का निशान है उसको भी दबा दें। दोस्तों नमस्कार।